तो दोस्तों ये सब साइट सीइंग के बाद हम पहुंचे हैं पार्क के ऑलमोस्ट मिडल में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको रिफ्रेशमेंट्स मिलेंगी। अगर आपको कुछ खाना पीना है, सिटिंग मिल जाएगी यहाँ पे आपको, और एक गिफ्ट शॉप भी मिलेगी। और नज़ारा तो यहाँ का बस देखते ही बनता था। आप भी देखिए हमारे साथ।